गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद करता हूं सब फिट फाट और ठीक ठाक होंगे। आज हमें मटकी कैसे छेद करते ये दिखाएंगे। दरअसल हमारा कुछ फ्रेंड का फ़ोन आया था और कि क्या हम लोग मटकी लिए तो 4-5 मटकी लिए तो वो छेद करते समय टूट गया। तो हमें बताया कैसे छेद करते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। तो वीडियो बनाते समय तो अब मटकी का ज़रूरत होगा और कुछ मटकी तो हमें भी ज़रूरत पड़ेगा। तो मैं सोच रहा हूँ कुछ मटकियाँ ख़रीद के लेके आएँ और चलते हैं फिर दुकान में, देखते हैं किस साइज़ का मटकी उनके पास मिलता है और कैसा मिलता है तो बताएंगे आप लोगों को। चलिए फिर हम दुकान में ही चल के बात करते हैं। तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे वीडियो के साथ और वीडियो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। गरम 10 ना 2 2 2 3 4 2 3 6 2 4 8 8 2 हाँ ठीक है। बाकी में ध्यान नीचे ये मैं लेके आया हूँ मटकी 10 और अभी और बाकी है। अभी 2 और बाकी है, इसको लाना है। 12 मटकी होगा और अभी इसको दिखाएंगे कैसे छेद करते हैं। ये मैंने 2 छेद करके रखा और अभी छेद करना है और इसको कंप्लीट कर दिया। इसको लगाना है और दिखाएंगे आप लोगों को कैसे छेद करते हैं। हमें एक कील लेना है और जिस हिसाब से छेद करना है उस हिसाब से गोलाई बनाना है। और ये कील वो वाला है जो लकड़ी उकड़ी में ठोकते हैं, कारपेंटर के पास होते हैं, वो वाला कील लेने हैं हमें। और एक प्लास, मेरे पास हथौड़ी तो है नहीं तो मैं प्लास पे काम करना चाहता हूँ। तो इससे धीरे धीरे मारना है, ताकि जोर से नहीं कि फट जाए। आराम आराम से धीरे धीरे उस बीच में मारेगा पहले गोलाई के, वहाँ थोड़ा सा जब छेद हो जाएगा उसके साइड साइड मारते मारते आराम से देखिएगा अपना छेद हो जाएगा। और इस तरीक़े से मारना है।